Welcome medicos, let's begin with this quote. The beginning of this journey is a sign that the destiny awaits us. You just have to be honest, be determined, and everything will turn out great. Let's start with the first chapter itself, the living world. So we'll be discussing 1.1 diversity in the living world. I would suggest ki aap पेन कॉपी लेकर के बैठ जाएं और जस्ट नोट व्हाट एवर आई एम शोइंग इन द स्लाइड स्लाइड में जो भी हो उसे नोट करते जाएं। और एक बार ये वीडियो आपने देख लिया उसके बाद यू कैन गो बैक एंड रीड योर एनसीईआरटी पेज नंबर 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6। एवरीथिंग विच आई एम गोइंग टू टेल हियर दैट विल बी द मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस मोस्ट ऑफ द टाइम इन नीट एग्जाम दे विल आस्क यू विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू or which of the following statement is not correct. In that there will be four different options from four different chapters. So that particular statements, is chapter se wahi statement aate hain. So we have to see that in this chapter. So aaj ka jo topic hai, it is based on the revised syllabus jo abhi zari hua tha, NEET ke liye, NEET 2024 ke liye. So these are the topics, what is living, biodiversity, need for classification, taxonomy and systematics, concept of species and taxonomical hierarchy and binomial nomenclature. Let's begin with the topic. So sabse pehle to definition, biology is the science of life forms and living processes. And one important thing before starting up any chapter, jaise ki NCERT ek scientist ke bare mein hame batata hai. So here we have the scientist Ernst Mayr. He is known as the Darwin of the 20th century. मेक नोट जो भी स्टेटमेंट बोल्ड हो या रेड कलर में हो यू हैव टू नोट इट डाउन हाई प्रोबेबिलिटी है कि दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन कैन अपियर इन द नीट एग्जाम एंड मेयर गॉट द ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी विच इज द बाल्जन प्राइज द इंटरनेशनल प्राइज ऑफ बायोलॉजी एंड द क्रफू प्राइज कमिंग टू द टॉपिक प्रॉपर व्हाट इज लिविंग हम इस वीडियो में सिर्फ नीट बेस्ड ही पढ़ाई करेंगे कि नीट में किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं इस चैप्टर से या तो वो कोई स्टेटमेंट देगा एंड इट विल आस्क कि वेदर द स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स एंड अ फॉर्म एज आई टोल्ड कि व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट इनकरेक्ट समथिंग लाइक दैट या फिर वो कुछ डेटा वाले क्वेश्चंस देगा और सम डेफिनेशन और एनी एब्रीविएशन जो हम आगे देखेंगे सो इफ यू वर टू इंक्रीज द एरिया दैट we are making observation, the range and variety of organism that we will see increase. तो ये NCERT सबसे पहले इस chapter में हमें explain करता है कि living क्या है हम कैसे differentiate करते हैं कि कोई living है कि नहीं है how we are going to differentiate about that. And उसके बाद we try to understand कि हमें क्या जरूरत है ये classification का nomenclature का identification का But in NEET what they will ask is this question. The number of species that are known and described range between 1.7 to 1.8 million. So this is a very important data. Just make a note of it. Then there are millions of plant and animals in the world. Same, they can give like there are thousands of plant, lakhs of plant or billions of plant and it will be one of the wrong statement. So the key to understand and gain maximum marks from NCERT is you have to read each and every word carefully. Then what is nomenclature? So standardize the naming of living organism. So ek aisa standardize karke hum ek name kisi organism ko dena hai which should be same throughout the world. Pure world mein usko agar main kahun to agar main India mein use kisi naam se pukar raha hun to agar main America jaun ya duniya ke kisi bhi kona mein jaun When I'll say that name, the person should understand कि मैं किस organism का बात कर रहा हूँ. That is what nomenclature is. So हमें एक standard maintain करना है. Then और ये कब होगा? When the organism is described correctly and we know कि what organism the name is attached to. तो that means हम identify कर रहे हैं उसको कि वो कौन सा organism है. For example, when I'm saying lion, then nobody is thinking about डॉग्स सबके दिमाग में लायन का ही फोटो आएगा बिकॉज ये लायन जो वर्ड है जो नाम है वो उससे जुड़ा हुआ है
So that is directly attached to that organism. That is how we identify it. और नाम देने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें पहले डिस्क्राइब करना पड़ेगा उस ऑर्गेनिज्म को. इफ वी हैव नेवर सीन अ लायन एंड इफ वी से लायन, वी कैन नॉट मेक अ डायग्राम इन आवर हेड कि हम किसका बात कर रहे हैं. सो फॉर दैट वी नीड टू फर्स्ट डिस्क्राइब द ऑर्गेनिज्म कि हाँ चार पैर का होता है और उसके सारे कैरेक्टरिस्टिक जितना हम बता सकते हैं. सो दैट इज वॉट आइडेंटिफिकेशन मीन्स. देन कमिंग टू the two abbreviation which is very important in this chapter, ICB and ICZN. This is one of the most repeated question from this chapter. So for plants, scientific names are based on agreed principles and criteria which are provided in ICBN. So agar plant ka naam rakh rahe hain, plant ka naam jo hum rakhte hain, so for that we have this ICBN. Aur animal taxonomist ne animal ke liye jo evolve kiya hai wo hai ICZN, International Code of Zoological Nomenclature. मोस्ट ऑफ द टाइम वो कंफ्यूज करने के लिए कोड को काउंसिल कर देगा, तो इसलिए हमें इसे याद रखना बहुत जरूरी है. व्हाट इज आईसीबीएन एंड व्हाट इज आईसीजेडएन. द साइंटिफिक नेम्स इंश्योर दैट ईच ऑर्गेनिज्म हैज ओनली वन नेम. ये जो स्लाइड है ये बहुत इंपॉर्टेंट है. तो साइंटिफिक नेम है वो इंश्योर करेगा कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का एक नाम हो. एक नाम कोई दो ऑर्गेनिज्म को डिनोट नहीं करना चाहिए. ये नहीं कि एक नाम से हमको दो ऑर्गेनिज्म को पता चले फिर वो ये जो हमारा बेसिस है ये नोमेनक्लेचर का वो पर्पस ही खत्म हो जाएगा. हम चाहते हैं कि एक यूनिकनेस मेंटेन हो कि इस नाम का मतलब यही ऑर्गेनिज्म है. अगर हम ये नाम लेते हैं तो इसका मतलब ये ऑर्गेनिज्म होगा, कोई और नहीं. सो दैट इज द पर्पस, हमारा पर्पस वही है. देन डिस्क्रिप्शन ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म शुड इनेबल द पीपल इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड टू अराइव एट दैट सेम नेम. तो अगर मैं अगर उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का डिस्क्रिप्शन दूँ, तो अगर मैं वो डिस्क्रिप्शन यहाँ दूँ या दुनिया के किसी कोने में दूँ, हर कोई सुनने के बाद एक ही नाम पे आना चाहिए उनका कंक्लूजन कि ओ मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ. देन दिस ऑल्सो इंश्योर दैट सच अ नेम हैज नॉट बीन यूज फॉर एनी अदर नोन ऑर्गेनिज्म. सेम बात है कि हमें ये भी इंश्योर करना है कि हम नाम तो दे रहे हैं पर ये नाम किसी और के लिए यूज नहीं किया गया है पहले. बायोलॉजिस्ट फॉलो करते हैं यूनिवर्सली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल टू प्रोवाइड साइंटिफिक नेम्स ऑफ द ऑर्गेनिज्म. और हर नाम का अभी अगर हम जो पढ़ रहे हैं बायनोमियल नोमेनक्लेचर की बात करेंगे, हर नाम का दो कंपोनेंट होगा, द जेनेरिक नेम एंड द स्पेसिफिक एपिथेट. दिस सिस्टम ऑफ प्रोवाइडिंग नेम विद टू कंपोनेंट्स इज नोन एज बायनोमियल नोमेनक्लेचर. और इससे एक क्वेश्चन आप मान के चले कि आता ही है नीट के एग्जाम में. बायनोमियल नोमेनक्लेचर वॉज गिवन बाई कैरोलस लिनियस, या कभी कभी ये आ जाता है कि किसने दिया था, तो ये मार्क करके रखें आप कैरोलस लिनियस. और ये बायनोमियल नोमेनक्लेचर इज नेमिंग सिस्टम विद टू वर्ड फॉर्मेट. फॉर एग्जाम्पल जैसे कि एनसीईआरटी ने एग्जाम्पल दिया है मैंजीफेरा इंडिका का, मैंगो का नाम है ये, तो मैंगो का साइंटिफिक नेम है मैंजीफेरा इंडिका. तो ये जो पहला वर्ड है वो क्या है, जेनेरिक नेम जीनस है, और दूसरा क्या है, स्पेसिफिक एपिथेट है, ये स्पीसीज है. अदर यूनिवर्सल रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर आर एज फॉलोज. अब देखिए ये क्वेश्चन है जिसका क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है इस पर्टिकुलर चैप्टर में, इस पर्टिकुलर वीडियो का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है. मोस्ट ऑफ द टाइम ये आपको चार ऑप्शन देंगे, सेम यही चार ऑप्शन रहेगा, इसमें से कोई एक को बदल दिया जाएगा एंड दिस बिकम्स वन एमसीक्यू. सो इसको आप अच्छे से सुने. बायोलॉजिकल नेम्स आर जनरली इन लैटिन विच आर रिटन इन इटैलिक्स, दे आर लैटिनाइज्ड और डिराइव फ्रॉम लैटिन इरिस्पेक्टिव ऑफ देयर ओरिजिन. दूसरा, द फर्स्ट वर्ड जो बायोलॉजिकल नेम में आएगा वो जीनस का होगा एंड सेकेंड नेम विल बी ऑफ स्पेसिफिक एपिथेट. थर्ड, दोनों वर्ड्स जो बायोलॉजिकल नेम में होंगे अगर हाथ से लिखा जा रहा है तो उनको सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा. इफ यू आर राइटिंग द बायोलॉजिकल नेम बाय हैंड देन यू हैव टू सेपरेटली अंडरलाइन बोथ द वर्ड्स एंड इफ इट इज प्रिंटेड देन इट शुड बी प्रिंटेड इन इटैलिक्स. दिस इंडिकेट्स देयर लैटिन ओरिजिन. दिस वाज वन ऑफ द वाइवा क्वेश्चन दैट व्हाई इट इज इन इटैलिक्स. आई रिमेंबर द फर्स्ट वर्ड डिनोटिंग द जीनस स्टार्ट विद द कैपिटल लेटर. तो जब भी हमने मैंजीफेरा इंडिका लिखा था तो ये जीनस का जो पहला पहला वर्ड जीनस होता है, तो जीनस का जो पहला वर्ड है वो हम कैपिटल लिखेंगे और जो दूसरा वर्ड है वो स्पेसिफिक एपिथेट का होता है उसका हम स्मॉल लेटर से लिखेंगे. इट कैन बी इलस्ट्रेटेड विद द एग्जांपल ऑफ दिस मैंजीफेरा इंडिका. तो एक बार इस एग्जांपल से हम चारों को देखते हैं. जो बायोलॉजिकल नेम है वो लैटिन डिराइव्ड होगा और इटैलिक्स में लिखा जाएगा. लैटिन डिराइव्ड है, इटैलिक्स से लिखा गया है. पहला वर्ड जो है वो जीनस है, दूसरा वर्ड स्पेसिफिक एपिथेट है.
क्योंकि ये इटैलिक प्रिंटेड आएगा या फिर आप ऐसा कहो कि टाइप्ड है, तो ये हमारा इटैलिक्स में है। अगर हम इसे खुद से लिखेंगे तो हमें मैंसीफेरा में एक अंडरलाइन करना पड़ेगा और फिर स्पेस दे करके फिर इंडिका के लिए, यानी सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और जो पहला है वो जीनस है, फर्स्ट वर्ड स्टार्ट कैपिटल है, और जो दूसरा है वो स्पेसिफिक एपिथेट है, वो स्मॉल में है। अगर नेम ऑफ द ऑथर आ रहा है तो वो अपियर होगा आफ्टर द स्पेसिफिक एपिथेट एट द एंड ऑफ द बायोलॉजिकल नेम और रिटेन इन एब्रीविएटेड फॉर्म। फॉर एग्जाम्पल मैंसीफेरा इंडिका लिन, यानी कि ये क्या डिनोट कर रहा है कि इट इंडिकेट्स दैट दिस स्पीसीज व्हाट फर्स्ट डिस्क्राइब बाय लीनियस। तो लीनियस ने पहले इस स्पीसीज को डिस्क्राइब किया था, तो इनका नाम अगर आ रहा है ऑथर का तो वो स्पेसिफिक एपिथेट के बाद आ रहा है। इट इज कमिंग आफ्टर द स्पेसिफिक एपिथेट एंड इट इज एब्रीविएटेड। द फुल नेम इज नॉट रिटन, ओनली द एब्रीविएटेड फॉर्म LINN इज रिटन, लिन। नाउ देयर इज अ डेफिनेशन गिवन इन द एनसीईआरटी। क्लासिफिकेशन इज द प्रोसेस बाय विच एनीथिंग इज ग्रुप्ड इनटू कन्वीनियंट कैटेगरीज बेस्ड ऑन सम इजीली ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स। ये इंपॉर्टेंट है कि क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन सम इजीली ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स। नाउ वन थिंग व्हिच यू शुड नोट हियर, द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ रीडिंग एनसीईआरटी, एनसीईआरटी में मैमल्स के बारे में आपको लगेगा कि ये क्वेश्चन अगर मैमल से आएगा, इफ द क्वेश्चन अबाउट मैमल इज गोइंग टू कम इन योर एनसी फ्रॉम इन नीट एग्जाम, यू विल थिंक दैट इट विल कम फ्रॉम एनिमल डाइवर्सिटी। बट क्वेश्चन ऑफ मैमल्स कैन कम फ्रॉम एनी वेयर थ्रू आउट द बुक ऑफ एनसीईआरटी, जहां भी उन्होंने मैमल्स वर्ड का जिक्र किया है। तो यहाँ पर मैमल्स के बारे में उन्होंने कहा था, मैमल्स आर द एनिमल्स विद एक्सटर्नल ईयर्स एंड बॉडी हेयर। तो दिस कैन कम एज अ स्टेटमेंट एंड यू यू कैन ट्राई टू फाइंड आउट कि ये स्टेटमेंट हो सकता है कि हमें मिले कोई दूसरे चैप्टर में। दैट इज वाई इट इज सेड कि आपको एक एक लाइन पढ़ना है, एंड वेन यू आर सॉल्विंग एनी मॉक और एनी क्वेश्चन बैंक, यू शुड नो कि ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट कौन से चैप्टर में आया था। दैट शुड बी द हाइट ऑफ प्रिपरेशन। एनसीईआरटी ने कुछ एग्जाम्पल्स दे रखा है, जैसे उन्होंने डॉग्स का दिया है, फिर बताया है कि डॉग्स इज अ मैमल, मैमल्स एनिमल्स में आते हैं। तो डॉग्स एक कैटेगरी है, क्योंकि डॉग्स में डिफरेंट तरह के डॉग्स आएंगे, जैसे कि उन्होंने अल्सेशियन के एक एग्जाम्पल दिया है। फिर मैमल्स, मैमल्स में डिफरेंट तरह के मैमल्स आएंगे, हो सकता है डॉग्स हो, कैट्स हो, या ह्यूमंस हो। एनिमल्स, फिर एनिमल्स में डिफरेंट तरह के एनिमल्स आ सकते हैं, यानी डॉग भी एक कैटेगरी है, मैमल्स भी एक कैटेगरी है, और एनिमल्स भी एक कैटेगरी है। यानी अगर हम कह रहे हैं कि कैटेगरीज का साइंटिफिक टर्म टैक्सा है, यानी डॉग्स भी एक टैक्सा को रिप्रेजेंट करता है, एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है, मैमल्स भी एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है, यानी एक टैक्सा है ये, और एनिमल्स भी एक कैटेगरी है, यानी कि वो भी एक टैक्सा है। बस इसी को एक्सप्लेन करके यहाँ ने सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इस पूरे वीडियो का इन्होंने कहा है, टैक्सा कैन इंडिकेट कैटेगरीज एट वेरी डिफरेंट लेवल्स। क्योंकि डॉग एक लेवल है, डॉग्स मैमल है, और मैमल एनिमल में आते हैं। तो डॉग्स भी एक टैक्सा है, मैमल्स भी एक टैक्सा है, और एनिमल भी एक टैक्सा है। कहने का मतलब है कि तीनों कैटेगरीज हैं, उसके अंदर अलग अलग चीज आ रहे हैं, पर तीनों एक कुछ के कैटेगरी हैं। बेस्ड ऑन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म कैन बी क्लासिफाइड इनटू डिफरेंट टैक्सा। कुछ नहीं है, इसका मतलब यही है कि कुछ पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम क्लासिफाई कर सकते हैं डिफरेंट कैटेगरीज में, एंड दिस प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन इज नोन एज टैक्सोनॉमी। अब बेसिस क्या है? ऑन द बेसिस ऑफ एक्सटर्नल एंड इंटरनल स्ट्रक्चर अलॉन्ग विद द स्ट्रक्चर ऑफ द सेल। तो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर कैसा है ऑर्गेनिज्म का, इंटरनली ऑर्गेनिज्म कैसा है, और उस ऑर्गेनिज्म के सेल का स्ट्रक्चर कैसा है, एंड व्हाट वाज द डेवलपमेंट प्रोसेस ऑफ दैट ऑर्गेनिज्म एंड इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन ऑफ दैट ऑर्गेनिज्म, इनके बेसिस पे हम उस ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई कर सकते हैं कि हाँ ये इस ग्रुप को बिलोंग करेगा, ये इस ग्रुप को बिलोंग करेगा। एंड दीज आर एसेंशियल एंड फॉर्म द बेसिस ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडीज। अब सेम चीज को एमसीक्यू में कैसे बना सकते हैं, दे कैन आस्क विच ऑफ द फॉलोइंग फॉर्म्स द बेसिस ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडीज। अभी चार में से कोई एक नहीं देगा, एंड समथिंग एल्स दे कैन ऐड। सो दैट इज वाई ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ एनसीईआरटी इज इंपॉर्टेंट। हेंस कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन एंड नोमेनक्लेचर आर द प्रोसेसेस दैट आर बेसिक टू टैक्सोनॉमी। दिस स्टेटमेंट इटसेल्फ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। The earliest classification were based on uses of various organism. वो इंसान के किस तरह से काम में आ रहा था, according to that earliest classification बनाया गया था।
दिस स्टेटमेंट इज इंपॉर्टेंट कि अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन यूजेस के बेस पे था। पहले से ही ह्यूमन बीइंग सिर्फ इस पे इंटरेस्टेड नहीं थे कि कितने ऑर्गेनिज्म है और उनका डाइवर्सिटी क्या है, पर वो इस बात पे भी उनका इंटरेस्ट था कि दो ऑर्गेनिज्म आपस में रिलेटेड कैसे हैं। एंड टू नो अबाउट द रिलेशनशिप्स अमंग दैट ऑर्गेनिज्म द ब्रांच ऑफ दिस स्टडी वाज रेफर्ड टू एज सिस्टमेटिक्स। एंड द वर्ड सिस्टमेटिक्स इज डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड सिस्टेमा, जिसका मतलब है सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ ऑर्गेनिजम्स। लीनियस, कैरोलस लीनियस की बात कर रहे हैं। यूज सिस्टेमा नेचुरे एज द टाइटल ऑफ दिस पब्लिकेशन। द नेम ऑफ दिस बुक इज वेरी इंपॉर्टेंट, दे कैन आस्क यू द ऑथर। द स्कोप ऑफ सिस्टमेटिक्स वॉज लेटर इनलार्ज टू इंक्लूड आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन एंड ऑल्सो द इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप बिटवीन ऑर्गेनिज्म। सो आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन एंड ऑल्सो द इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप इज इंपॉर्टेंट। सो दिस वॉज 1.1 ऑफ दिस चैप्टर। इन द नेक्स्ट वीडियो विल टॉक अबाउट 1.2। सो दिस वॉज इन डिटेल अबाउट दिस चैप्टर एंड ऑल द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, द मोस्ट प्रोबेबल पॉइंट्स विच कैन अपियर इन द नीट एग्जाम। 1.2 इस चैप्टर का, यानी कि नेक्स्ट पार्ट और फाइनल पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा। इफ़ यू वॉन्ट टू गिव मी एनी सजेशन और इफ यू फेल्ट एनी डिफिकल्टी अंडरस्टैंडिंग एनी टॉपिक इन दिस पर्टिकुलर वीडियो, दैन यू कैन कमेंट दैट। योर सजेशंस आर वेलकम। विल गेट बैक टू यू सून। कीप स्माइलिंग। थैंक यू।